तो आज की क्लास में आपको बताने वाला हूं कि वोकल कॉर्ड जहां से आपकी आवाज निकलती है उसे खोलना कैसे है, ओके, उसे शार्प कैसे करना है। इससे आपकी आवाज बेहतर हो जाएगी और सुनने में अच्छी लगेगी। अब आपको आवाज को दबाना है। हाय, यहां से ये ऐसे हो, हाय, हेलो। और सबसे अच्छा एग्जाम्पल है इसका WWE रेसलिंग की जो एंकरिंग होती है ना, उसकी प्रैक्टिस करनी है। मैं आपको करके दिखाता हूं और आपको मेरे साथ रिपीट करना है। लेडीज एंड जेंटलमैन, आवाज को दबाना उठाना है। यू वेलकम इन WWE नहीं, आवाज को मोटा करो ना, यहां से इधर से आएगा। नहीं, W ऐसे WWE।